क्या खर्राटों का मतलब चैन की नींद सोना है? आइए आपको कुछ दिखाता हूं। जी हाँ, आपके साथ यही होता है जब आप खर्राटे लेते हैं, क्योंकि खर्राटे लेना चैन से सोना नहीं बल्कि खतरे की घंटी है, जिसकी वजह से आप अनजाने में सांस लेने के लिए नींद से बार बार जागते हैं। स्लीप एपनिया के कारण आपको दिन में बहुत नींद आती है। नतीजतन आप दिन भर ऑफिस में सुस्त रहते हैं और काम पर ध्यान नहीं दे पाते। यही नहीं, स्लीप एपनिया को नजरअंदाज करने से हाई बीपी, डायबिटीज और सडन हार्ट अटैक का रिस्क भी बढ़ जाता है। आप सोच रहे होंगे कि ये सब मैं कैसे जानता हूं? जी हाँ, अगर मैंने स्लीप एपनिया को नजरअंदाज नहीं किया होता तो आज मैं एक लंबी और खुशहाल जिंदगी जी रहा होता। आज ही अपने स्लीप फिजिशियन से संपर्क करें।